अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। अज थोड़े वास्ते लेके आए 46 दा फोर्ड। इधर वी करने जी ते मलकन फोन नंबर देने ते तुहानू डिमांड भी दसने जी। बेहतरीन गड्डी खलोती है, 84 मॉडल ही ने जी, साफ सुथरी मैकेनिकल फिट, कदों कोई मसला मसाइल कोई नहीं। इंजन वगैरह टाइट ही ने जी। पंप नहीं थी होया 0 मीटर। तो बाकी टायरों की हालत वेख सकते हो जी। टायर तकरीबन 10 एक आने बन जाते, 10-11 आने टायर बन जाते ने जी। टायर बेहतरीन पैंदे, कोई टायर कट वगैरह कोई नहीं, जनवन हालत ही खलोता ने जी। साफ सुथरी गड्डी ते लिंक वगैरह वेख सकते हो जी। लिंक चंगियां पईयां ने ते पिछले हिस्से ते नज़र मार लो जी। माड़ी गार्ड वाली सीट वगैरह लगी हुई है जी, बेहतरीन सीट लगी हुई है वधिया। ते हिच वगैरह नहीं लगी हुई जी। बाकी एक्सल वगैरह वलैती है जी। हिस्सा वगैरह वेख सकते हो जी, बेहतरीन साफ सुथरा पिया जी। ते पिछू वेख सकते हो जी, माड़ी गार्ड वाली सीट लगी हुई है जी। टायर थोड़ी अखी के सामने पैन साफ सुथरे ते नंबर लगे हुए ने जी। चकवाल दे नंबर लगे हुआ, कापी वगैरह बनी हुई, कागज वगैरह क्लियर ही ने जी, बेहतरीन साफ सुथरे। ते मालक ने नंबर तो लिखा देने जी। तो मालक ने नंबर लिख सकते हो जी, 0300 पूरा 950 49 49, 0300 पूरा 950 49 49। ये मालक ने फ़ोन नंबर ही ने जी। अगर कोई भाई ये गड्डी लेना चाहता हो तो लाई सकता है जी। बाकी गड्डी तो सारी तो वेख सकते हो जी। हर किदों तो डिमांड की गल की जाए तो डिमांड भाई जी ये 10 लाख रुपये करेंदे, बल्कि फाइनल डिमांड है 10 लाख रुपये ही ने जी। फाइनल मालक ने कहना ही नहीं। तो बाकी मालक को लाई सकते हो जी, कोई होर लेना चाहो तो। बाकी गेयर ही सब बेआवाज़ है, हर किदों वलायती खलोता है। तो इंजन वगैरह बेहतरीन खलोता है, पावर वगैरह नहीं लगा हुआ। कोई भाई पावर वगैरह लगवाना चाहे तो लगवा सकता है जी। तो बाकी बंपर वगैरह लगा हुआ है, सेल्फ स्टार्ट गड्डी खलोती है, देख सकते हो जी। अगू सारी लाइट वगैरह माड़ी गार्ड वाली उत्तों सारी शो वगैरह तसली ना वेख ले, कोई दोबारा पेंट नहीं होया। अगले टायर बेहतरीन पैने, चंगे टायर पैन अगले। तो हुण गड्डी की आवाज़ सुन ले तो चलाई वेख सकते हो जी।